मिलकर राजा नल को जुए में हरा देते हैं। पुष्कर ने नया नया साहूकार बनाया था, ये फरमान जारी कर दिया कि पूरे निषद नगर में अगर कोई राजा नल की सहायता करता दिखाई दिया तो जन बच्चा कोल्लू में पीड़ा जाएगा। राजा नल और दमयंती बियाबान की राही हो लेते हैं। भूखे मरत्या ने हो लिए दिन 3, फिर चले थे वनवास में। जब वनवास में गए बाबा गोसाईनाथ समिति गवालीसन, बाबा जी 100 रुपए से आशीर्वाद, जय प्रणाम है गुरु जी की। भाई जब राजा नल ने अपना पेट भरने के लिए उन तीतरों पर अपनी धोती डाली, वो कलयुग था, उस धोती ने लेकर आकाश में उड़ गया। ने सोचा दमयंती की आधी साड़ी काट। ये भाई ने 100 रुपए से सम्मान किया, बार बार धन्यवाद। नगरी की तरफ से 200 रुपए से और आशीर्वाद, बड़ा बड़ा धन्यवाद। हमारे लिए सोनू नागा परम श्रद्धेय गुरु जी, इंटरनेशनल गायक कॉलेज मोड़, बाबा जी 100 रुपए से आशीर्वाद देते हैं, बार बार आदेश, जय प्रणाम। दमयंती सो जाती है। देखियो पंडित जी ने क्या हर्फ लगाए। बुद्धि पर अंधेर पड़ा था, नल सोवजनो शेर पड़ा था, वहां फूला कैसा ढेर पड़ा था, वह दमयंती रानी। देखियो मर्द का जिक्र आया तो तुलना करी जैसे कोई शेर हो। दमयंती इतनी सुंदर थी जिसके लिए देवताओं ने भी अथक प्रयास किए थे कि शादी हमारे साथ हो। चली दमयंती ले माड़ा हाथ, सबकी नजर पड़ी एक साथ, क्योंकि गोरा गात नाक सुवासा पहना, चावल से दांत कवल से नैना, उसका चंदा शामुख मीठे बहना, ले जा मन हर गए। दमयंती न्यूज वजनो फुल्ला ढेर। राजा नल अपने हृदय पर पत्थर रख गए, दमयंती की आधी साड़ी काटने की योजना करता है। क्या लिखा सुनिए। रे छोड़ चलो अरे बलि करेंगे, कती ना डरना सही, और एक साड़ी 2 गात उघाड़े, इब के करना चाहिए, छोड़ चलो करेंगे, करना चाहिए, साड़ी 2 गात उघाड़े, इब के करना चाहिए, छोड़ चलो करेंगे, करना चाहिए, साड़ी 2 गात उघाड़े, इब के करना चाहिए, अपने मन पे। ये मन की 3 अवस्थाएं होती हैं और एक का काबू आता नहीं। ये सोचता है आधी साड़ी काट लिए, अपने तन न ढक्के, दमयंती ने सुती छोड़ यहां से चल पड़े। दमयंती का रास्ता बता दिया था कि लक्ष्मी चंद कहे सुन ले रानी, कित के तेरी निगाह से वो विंध्याचल पर्वत नदी पोषणी जब सारी दुनिया ना हंसे। पर्वत में कुछ थोड़ी दूर ने कौशल देश का राज है, एक रास्ता चंदेरी कुंदनपुर नजा है। दमयंती कुंदनपुर की थी, घर का बेरा है, दिन लकड़ेगा अपने पियर चली जाएगी। फिर नहीं हो रहे वीर की जात तू छोड़ कर चला जाएगा, कोई ऊक चूक होगी, फिर क्या का राजा नल रह गया। ये हमारे आदरणीय
बहुत अच्छे संस्कृति प्रेमी दादा राजपाली बागी से 50 रुपए से सम्मान, बार बार धन्यवाद। फिर खुद का ना ध्यान करया, अरे शह भी कोई मानस आकर खड़ा हो गया, तू के शक्ल मिला होगा रे। सुनिए और शरीर उघाड़ा पागल बनके, शरीर उघाड़ा पागल बनके, न्यू कित जाया जागा नग्न शरीर मानस कैसा भी नहीं लखाया जागा। रानी ने सदा आनंद भोगे ना दुख पाया जागा। किसके संग रहते दुनिया में ना खाया कमाया जागा। वक्त बुरा मेरा रानी ने, बुरा मेरी रानी ने, भला क्यों दुख भरना चाहिए। छोड़ छोड़ भली करेंगे ना डरना चाहिए। ये एक साड़ी दो बात गाड़ी इसके करना चाहिए। छोड़ चलो ला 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 ला। भाई जितेंद्र बिगो कलयुग ने यह आत्मा फूक दी। कैसे छोरे और फूक दई, फूक गई कलयुग ने बुद्धि, फूक गई कलयुग ने बुद्धि। आत्मा काली होगी कदे राज करूं था आज पुष्कर के हाथ में ताली होगी। 16 साल तक मात पिता ने आप पाली होगी। आज पतिव्रता अपने धर्म की आप रुखारी होगी। चूक चूक के लाग गई ते, जीते मरना चाहिए। छोड़ एक साड़ी दो बातों गाड़ी इनके करना चाहिए। तेरा छोड़ चलो हाली तेरी उम्मीद तेरा इंतजार करते हैं। तेरी उम्मीद तेरा इंतजार करते हैं। ऐसा नम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। ओ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। सत्य प्रकाश जी कलियास से 100 रुपए से सम्मान, बार बार धन्यवाद। याद ने पिता तुल्य बुजुर्ग 100 रुपए से और आशीर्वाद देते हैं, बार बार धन्यवाद। याद ने अंकल जी 100 रुपए से आशीर्वाद देते हैं, बार बार धन्यवाद। विजय पाल तेरा न्यू में बोलना पड़ेगा आगे। अच्छा उन मैं बोल दूं, हाँ यह तो बताऊं था तो ये लोग बोल रहे हैं भाई योरा बोलने ला रहा था। हम मेरा नंबर आएगा जब बोल लूंगा भाई, तो बोल इतना विजय पाल। ये आशीर्वाद दिया अंकल जी का बहुत बहुत धन्यवाद। हरे राम जी बिरोड़ मुन्ना जोगी
100 रुपए से सम्मान, बार बार धन्यवाद। आदरणीय तेजवीर जी बाबा के सेवक हैं, 100 रुपए से सम्मान करते हैं, बार बार धन्यवाद है। ये आदरणीय अंकल जी 100 रुपए से सम्मान करते हैं, बार बार धन्यवाद। 2 मन हो गए, एक मन तन्युग है, फूक दे कलयुग न बुद्धि, आत्मा काली होगी, कदे राज करूं था, आज पुष्कर के हाथ में ताली होगी, या 16 साल तक मात पिता ने आप पाली होगी, और आज पतिव्रता अपने धर्म की खुदा फरुगाड़ी होगी। झूक चूक के मला गई तो जीत मरना चाहिए, एक मन कहता है, और दूसरा मन यूं कहे आकी न छोड़, कोई ऐसा राज हो जिस तरह दमयंती की आज दिशाड़ी काट ले। कैसे? और एक मन कह छोड़ बहू ने, एक मन कह छोड़ बहू ने, और एक मन नाटन खातिर, कलयुग जोर जमाव भूप पे, न्यारे पाटन खातिर, बुद्धि भ्रष्ट करी थी नलकी, न्यू दिल डाटन खातिर, एक पन्ना सा रात भी थी है, साड़ी काटन खातिर, फिर सोची थी कलयुग में, फिर सोची कलयुग में, एक देखा धरना चाहिए, वो छोड़ चले करना चाहिए, एक साड़ी 2 बात करना चाहिए, तेरा छोड़ चलो हाली करेंगे, पुकारे राधा, श्याम तेरी बदसी, ओ पुकारे राधा, लोग कर वीरा को यूं ही बदना, ओ लोग कर वीरा को यूं ही बदना, सावरे की बदसी कबजने से का, सावरे की बदसी बदने से आदरणीय सुसैन प्रोफेसर साहब हमारे घनिष्ठ मित्र हैं, 100 रुपए से और सम्मान करते हैं, बार बार धन्यवाद है। नंबर 4 पे जब ये कहा एक पन्ना सा रात भी चाहिए, साड़ी काटन खातिर, वो कलयुग उसी कुटिया में एक तेगा बनकर खड़ा हो गया। तेगा तलवार का ऊपर का टूटा हुआ हिस्सा, जब साड़ी काटन खातर तो बहुत, वो कलयुग खड़ा दिखा नहीं, वो तेगा दिखा, राजा नल उस तेगे को उठाने के लिए चलता है। कैसे? बहुत बढ़िया गायक हैं हमारे आदरणीय भगत जी, नरेंद्र भगत जी, 100 रुपए से आशीर्वाद देते हैं। भगत जी का, माझे जी का बहुत बहुत धन्यवाद। क्या कहे सुन, ये हमारे भाई हैं अनिल पालवासिया, साथी कलाकार हैं, 100 रुपए से सम्मान करते हैं भाई अनिल का, बहुत बहुत धन्यवाद।
भाई परविंदर समसपुर स्वर्गीय मास्टर सतवीर के शिष्य हैं, बहुत गाने वाले हैं। हरियाणा में, यूपी में, राजस्थान में बहुत बढ़िया गाने वाले बहुत हैं, जिनके परमात्मा ने अच्छी आवाज दी है। लेकिन हमारे दिमाग में परमात्मा ने कुछ ऐसा सेंसर फिट कर रखा है, हमने परविंदर तो अच्छी आवाज किससे की ना लगती। एक बार जोरदार तालियां बजाओ भाई के नाम से। बहुत बढ़िया गाते हैं भाई परविंदर। 100 रुपए से सम्मान, बड़े भाई का बहुत बहुत धन्यवाद। क्या लिखा सुनिए। अरे कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं आया बुद्धि में, कुछ भी नहीं आया बुद्धि में। तब बहुत देर तक जाग्या उसी कुटी में, इधर उधर को टहल के देख लाग्या। राजा नल न जान नहीं थी, भूल में धोखा खा गया। कलयुग बेरी देखा पर के दरिया कूद में पा गया। खमीतन जल डाक्टर खाचरे, गुरु का शरणा चाहिए। करना चाहिए गंगा तेरा भाई अमृत घर घर बहता जाए। युगों से देश की धरती तुझसे जीवन पाए। गंगा तेरा भाई अमृत घर घर बहता जाए। डायरेक्शन धोतियाड़ा 100 रुपए से नंबरदार आशीर्वाद देते हैं, बड़ा बड़ा धन्यवाद। 100 रुपए से हमारे पिता तुल्य बुजुर्गों ने और आशीर्वाद दिया है, बार बार धन्यवाद। ये हमारे महाशय जी पहलवान जी, सुंदर पहलवान जी 50 रुपए से आशीर्वाद देते हैं। पहलवान जी का बड़ा बड़ा धन्यवाद। वो तेगा ठाया, तेगा ठा गई